मुझ पर बहुत कृपा होगी ब्राह्मण देवता। आज इस जगह को हरिला जोड़ी के नाम से जाना जाता है और इसी स्थान पर एक जलधारा है जिसे रावण जोड़ी कहते हैं। अत्यंत आश्चर्य की बात है, मेरी यह लघु शंका समाप्त क्यों नहीं हो रही है। ब्राह्मण वेशधारी विष्णु जी ने विलंब होता देख ज्योतिर्लिंग को वहीं भूमि पर रख दिया। जमीन पर लिंग नीचे तक प्रविष्ट हो गया और ऊपर सिर्फ वर्तमान भाग ही रह गया। वरुण देव की कृपा से रावण अभी तक लघु शंका ही कर रहे थे। लघु शंका से निवृत्त हो रावण ने कामनाथ ज्योतिर्लिंग को उठाने की बहुत कोशिश की, परंतु उसे उठा नहीं पाया। क्रोधित होकर बलपूर्वक महाबली रावण ने अपने अंगूठे से शिवलिंग को दबा दिया। कहते हैं कि उसी समय से ये कामना लिंग कुछ टेढ़ा हो गया है। मुझसे अनर्थ हो गया प्रभु, मुझ पर दया करें, मुझे क्षमा करें प्रभु, मैं पश्चात